यहाँ पहुँच के? देखिए यहाँ तक का रास्ता तो बड़ा ख़राब है, लेकिन ऊपर पहुँच के आपको मज़ा आएगा। बेहतर ये कि कोई गाड़ी वाड़ी कर ले, बाइक पे ना आए, ताकि एंजॉय कर सकें आप। और यहाँ के व्यूज़ कैसे लगे आपको? यहाँ पे व्यूज़ बहुत अच्छे हैं, बहुत तेज़ हवा है, मज़ेदार, ठंडी ठंडी। ठीक है।